सर्दी खांसी जुकाम का होना और इससे परेशानी उठाना, दवाओं पर पैसा खर्च करना या दवाओं का साइड इफ़ेक्ट झेलना। हम घरेलू उपाय के द्वारा भी धीरे धीरे 3 से 4 दिन के अंदर ही हम सर्दी खांसी जुकाम से मुक्ति पा सकते हैं। जब भी आपको सर्दी खांसी जुकाम की समस्या हो, अनाज को बंद कर दें और जहाँ तक हो सका फलों पर आधारित रहें। जब भी हम अनाज को बंद कर देते तो हमारे शरीर हल्का रहने लग जाता है, पाचन शक्ति हमारी मजबूत होने लग जाती है, रोग प्रतिरोधक क्षमता हमारी मजबूत होने लगती है और शरीर स्वतः ही एंटीबायोटिक बनाने लग जाता है। फलों पर आधारित रहें, दूध का सेवन करें, हल्दी वाला पानी पिएं और दालचीनी का पानी पी सकते हैं, काढ़ा बना सकते हैं और काली मिर्च का उपयोग आप किसी भी रूप में कर सकते हैं। गिलोय ले सकते हैं, तुलसी का पत्ता चूस सकते हैं और जब भी ऐसी समस्या हो तो तलवे, हथेली और कान की मालिश कर सकते हैं। नाक में 2-2 बूंद सरसों का तेल डाल सकते हैं। हल्के कपड़े पहने, सूती कपड़े पहने, ढीले कपड़े पहने और रूम टेम्परेचर अर्थात एसी का टेम्परेचर 24 से 26 रखें। इससे भी आपको सर्दी खांसी जुकाम से समस्या से मुक्ति मिलेगी। और प्रकृति के जितना हो सके उतना नज़दीक रहें। जितना आप प्रकृति के नज़दीक रहेंगे उतना ही आप स्वस्थ रहेंगे।